अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अच्छा व्यूअर्स, ये हमारी कंस्ट्रक्शन साइट की तीसरी वीडियो अपलोड हो गई है। इसमें ऑलरेडी एक वॉल बनी हुई थी, तो उस वॉल को जो है ना डेमोलिशन उसकी की गई है ताकि ये कमरा जो है ना बड़ा हो जाए। साथ में एक बाथरूम था, उस बाथरूम को ख़त्म करके तो इसमें क्लास रूम में ही इसको कन्वर्ट किया गया है। तो माशाल्लाह ये हमारा जो एक बड़ा हार्ड वर्कर है, इसका नाम है अख्तर। तो ये पुराने ईंटों को भी जो है ना रीयूज़ के काबिल बनाएगा। इसमें मसाला वगैरह उतार देगा। जो यहाँ से ये ईंटें निकली हैं, ये माशाल्लाह अच्छी